आज हम नया मॉडल लेके आए हैं B10 मॉडल। आपका 0 से लेके 30 mm तक आज ये वायर निकालेंगे हम। पहले आपको 1 mm से ये देखिए कच्ची तार मालूम पड़ा धीरे धीरे ठंडा कर जाती है, ठंडा कर जाती है यूँ करोगे ये आपको निकल गया सामान। बिल्कुल अच्छी बात है। 25 mm का वायर है।